हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज का वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव और इम्पॉर्टेंट वीडियो है जिसमें हम इंग्लिश लैंग्वेज के 44 साउंड्स को एग्जाम्पल के साथ समझेंगे। वैसे तो इंग्लिश लैंग्वेज में 26 लेटर्स होते हैं, बट कुछ लेटर्स दूसरे लेटर्स के साथ मिलकर डिफरेंट साउंड्स क्रिएट करते हैं। और वॉवेल में भी शॉर्ट और लॉन्ग वॉवेल होते हैं जिनका डिफरेंट साउंड होता है। तो इस तरह इंग्लिश लैंग्वेज में टोटल 44 साउंड्स हो जाते हैं। तो चलिए आगे के वीडियो में हम इन 44 साउंड्स को देखते हैं। छोटे बच्चों को सबसे पहले आप A to Z लेटर का जो साउंड होता है उससे इंट्रोड्यूस कराएं, जिसका वीडियो मैं बना चुकी हूँ। ऊपर आ रहे आई बटन को क्लिक करके आप वो वीडियो देख सकती हैं। कई बार आपने देखा होगा कि बच्चे जब इंग्लिश लैंग्वेज लिखना और पढ़ना शुरू करते हैं तो उन्हें काफ़ी कन्फ्यूजन आती है। फॉर एग्ज़ाम्पल F का साउंड होता है फिश, बट जब कहीं पर फ़ोटो लिखा होता है तो बच्चा कंफ्यूज हो जाता है कि अब इसे क्या पढ़ें। तो बच्चे के इस कंफ्यूजन को दूर कैसे करें, इसके लिए आप वीडियो एंड तक ज़रूर देखें। और अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर दें, जिससे फ्यूचर में आने वाले वीडियोज़ आप लोगों को आसानी से मिल जाएंगे। तो अब हम आगे 44 साउंड्स को एग्जाम्पल के साथ समझेंगे। 44 साउंड्स को इस चार्ट के थ्रू मैंने डिवाइड कर लिया है। जैसा कि आप सभी को पता होगा कि 44 साउंड्स 26 लेटर्स से ही निकले हैं और 26 लेटर्स में 5 वॉवेल लेटर्स A-E-I-O-U और 21 कॉन्सोनेंट लेटर्स होते हैं। तो इस तरह आगे 5 वॉवेल लेटर्स से 19 वॉवेल साउंड्स निकले हैं और 19 वॉवेल साउंड्स को भी इस तरह डिवाइड किया गया है। 6 शॉर्ट वॉवेल साउंड्स, 6 लॉन्ग वॉवेल साउंड्स, 5 आर कंट्रोल वॉवेल साउंड्स, 2 डिप्थोंग्स वॉवेल साउंड्स और 25 कॉन्सोनेंट साउंड्स को 18 कॉन्सोनेंट साउंड्स और 7 डाइग्राफ साउंड्स में डिवाइड किया गया है। तो इस तरह जब हम टोटल देखेंगे तो 44 साउंड्स हो जाते हैं। अब इन्हीं 44 साउंड्स को आगे हम डिटेल में समझेंगे। एक चीज़ मैं आप लोगों को और बताना चाहूँगी कि इंग्लिश लैंग्वेज में साउंड्स को रिप्रेजेंट करने के लिए 2 स्लैश के बीच में लेटर को लिखा जाता है और शॉर्ट वॉवेल साउंड्स को इस तरह लेटर के ऊपर कर्व और लॉन्ग वॉवेल साउंड्स को इस तरह लेटर के ऊपर हॉरिजॉन्टल लाइन के थ्रू रिप्रेजेंट किया जाता है। तो चलिए आगे हम इन साउंड्स को डिटेल में समझते हैं। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं शॉर्ट वॉवेल साउंड्स। शॉर्ट वॉवेल साउंड्स में 6 साउंड्स हैं। तो ये इधर मैंने इस तरह कॉलम बना लिया है। इस रो में साउंड्स हैं और इसमें कॉमन स्पेलिंग्स हैं और इधर अल्टरनेटिव स्पेलिंग्स भी हैं। अल्टरनेटिव स्पेलिंग्स क्या हैं ये मैं अभी आपको समझाती हूँ। शॉर्ट वॉवेल साउंड में ए, तो ए की कॉमन स्पेलिंग है कैट, बट जब हम इंग्लिश लैंग्वेज में देखते हैं तो ए साउंड रिप्रेजेंट करने के लिए कुछ अल्टरनेटिव स्पेलिंग्स भी होती हैं। जैसे ये है प्लेड, तो प्लेड वर्ड में ए और आई से ए साउंड निकल कर आ रहा है। तो यही इसी सबसे बच्चे को थोड़ा कन्फ्यूजन होता है। दूसरा साउंड है ए। ए की कॉमन स्पेलिंग है एग। और अब जब आप आगे देखेंगे तो इस तरह ब्रेड में ए साउंड रिप्रेजेंट करने के लिए E-A आ रहा है। बरी, फ्रेंड में I-E, सेड में A-I, आई का क्या साउंड होता है E, तो इसकी कॉमन स्पेलिंग है इग्लू। और अल्टरनेटिव स्पेलिंग्स क्या हैं इंग्लैंड। तो जब हम इंग्लैंड पढ़ते हैं तो साउंड तो E का आ रहा है, बट इसकी स्पेलिंग क्या है E। वुमेन, बिजी, बिल्ड में UI से E का साउंड आ रहा है। ओ का साउंड है ऑ, इसकी कॉमन स्पेलिंग है ऑरेंज और इसकी अल्टरनेटिव स्पेलिंग्स हैं वॉश, ऑनेस्ट। यू का साउंड है आ, तो इसकी कॉमन स्पेलिंग क्या है मग। कॉमन स्पेलिंग जिसे हम सभी ईज़िली समझते हैं, जिसे हम सभी
जानते हैं, बट अल्टरनेटिव स्पेलिंग्स जो हैं जिसमें हमें थोड़ा कन्फ्यूज़न होता है। जब इस तरह मंकी, मंकी, ओ, इसमें स्पेलिंग तो आ रहा है ओ, बट इसका साउंड है आ, मंकी। ब्लड, इसमें देखिए डबल ओ आ रहा है और इसका साउंड क्या आ रहा है, ब्लड। ट्रबल, ट्रबल, ट्रबल में क्या साउंड आ रहा है, ओ यू, लेटर है ओ यू बट साउंड आ रहा है आ का, ट्रबल। नेक्स्ट साउंड है डबल ओ, डबल ओ का क्या साउंड है, ऊ। बुक, ये कॉमन स्पेलिंग है। बुस, स्पेलिंग है यू बट साउंड है ऊ। कुड, ओ यू। वुफ, ओ। नेक्स्ट है लॉन्ग वॉवेल साउंड्स। लॉन्ग वॉवेल साउंड्स में भी 6 साउंड्स हैं, तो चलिए अब हम इसको एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। लॉन्ग वॉवेल साउंड ए का साउंड है ए। टेबल, इसकी ये कॉमन स्पेलिंग है, इसमें ए साउंड के लिए EIGH स्पेलिंग आ रही है। वेट, वेट। स्ट्रेट, AIGH। हे, ब्रेक। नेक्स्ट है ई का साउंड है ई, इसका कॉमन स्पेलिंग है बी। अल्टरनेटिव स्पेलिंग्स हैं ME, मी। सीट, की, ब्रीफ। रिसीव, पीपल, लेडी, ये आप देख सकते हैं लेडी। लेडी में स्पेलिंग वाई जो है वो उसका साउंड आ रहा है ई, लेडी। नेक्स्ट है आई का साउंड है आई। कॉमन स्पेलिंग स्पाइडर। अल्टरनेटिव स्पेलिंग्स फ्लाई, वाई। स्पेलिंग आ रहा है आई के लिए, यहाँ पे अल्टरनेटिव स्पेलिंग्स में आ रहा है वाई। फ्लाई, नाइट, पाई, आइलैंड। तो आइलैंड में IS, आई का साउंड है IS, आइलैंड। ओ का साउंड है ओ। कॉमन स्पेलिंग बोट, ओपन, टो, लो, स्नो। डबल ओ का साउंड है ऊ, लॉन्ग वॉवेल साउंड में। शॉर्ट वॉवेल साउंड में था ऊ और लॉन्ग वॉवेल साउंड में है ऊ। इसका कॉमन स्पेलिंग होगा मून, मून। स्क्रू, स्क्रू, इसमें EW, ऊ के लिए क्या आ रहा है, ऊ साउंड के लिए EW। ब्लू, शू, थ्रू। थ्रू में देखिए OUGH का साउंड आ रहा है, थ्रू। हू, फ्रूट। यू का साउंड है यू, यूनिफॉर्म। कॉमन स्पेलिंग है यूनिफॉर्म और अल्टरनेटिव स्पेलिंग्स हैं यू। फ्यू, EW का क्या साउंड आ रहा है, यू, फ्यू। व्यू, ब्यूटी। नेक्स्ट है डिप्थोंग्स वॉवेल साउंड्स। जब डिफरेंट 2 वॉवेल लेटर्स को कंबाइन किया जाता है तो एक नया साउंड क्रिएट होता है, उसे डिप्थोंग्स वॉवेल साउंड्स कहते हैं। जैसे ओ और आई का क्या साउंड हो जाता है, ऑय। इसका कॉमन स्पेलिंग है क्वाइन, बॉय। अल्टरनेटिव स्पेलिंग OW, आउ, काउ। शाउट, शाउट, OU, स्पेलिंग है OU बट साउंड है आउ, शाउट। बो। नेक्स्ट है आर कंट्रोल्ड वॉवेल साउंड्स। AR, आर, साउंड क्या है आर। कॉमन स्पेलिंग कार। हर्ट, EAR। सर्जेंट, ER। और, OR, साउंड और। कॉर्न, फॉक, फॉक में OR, फॉक। डोर, मोर, फोर, बोर्ड। UR, साउंड अर। स्पेलिंग टर्न। कॉमन स्पेलिंग टर्न। अल्टरनेटिव स्पेलिंग्स बर्ड, वर्ब, वर्ड, जर्नी। AIR, साउंड एयर।
fair, square, pair, where। तो इस तरह देखिए वेयर में ERE बट साउंड क्या आ रहा है वेर, वेर। EAR साउंड ईयर। कॉमन स्पेलिंग फियर, डियर, हियर, ईयर। नेक्स्ट अब हम आते हैं कॉन्सोनेंट साउंड्स। बी का साउंड ब। कॉमन स्पेलिंग बॉल, रैबिट, बी का भी क्या साउंड आ रहा है ब, रैबिट। डी का साउंड ड, डॉग, लैडर, फील्ड। फील्ड में ED ड का साउंड रिप्रेजेंट कर रहा है। F फिश, फोटो, क्लिफ, लाफ, GH क्या साउंड रिप्रेजेंट कर रहा है फ, लाफ, काल्फ, ऑफन। ग ग्रेप्स, कॉमन स्पेलिंग। एग, GGB क्या साउंड रिप्रेजेंट कर रहा है ग। घोस्ट, GH ग, घोस्ट। गेस्ट, GU ग, कैटलॉग। H हैट, हु, WH क्या रिप्रेजेंट कर रहा है हु। जे का साउंड है ज, जेलीफिश। केज, जी का क्या साउंड है ज, केज, अल्टरनेटिव स्पेलिंग। जिराफ, जी। एज, DGE एज, ज। सोल्जर, DI ज, सोल्जर। नेक्स्ट है के का साउंड क, काइट, अल्टरनेटिव स्पेलिंग कैट। सी से भी क्या साउंड आ रहा है क। क्रिसमस, CH, फॉक, LK, फॉक। स्कूल, CH, स्कूल। बैक, बॉक्स, L का साउंड ल। लीफ, स्पेल, LL का भी साउंड ल, स्पेल। M का साउंड मंकी, अल्टरनेटिव स्पेलिंग हैमर, क्लाइम, पाम, ऑटम। N का साउंड न, नेस्ट, नो, KN बट साउंड क्या है नो, न। फनी, न्यूमोनिया, PN का क्या साउंड आ रहा है न, न्यूमोनिया। P का साउंड प, पेयर, एप्पल। R का साउंड र, रैट। अल्टरनेटिव स्पेलिंग्स क्या है राइट, WR बट साउंड क्या है र, राइट। कैरेट, राइम, RH साउंड है र, राइम। S का साउंड स, सन। सर्कल, मेस, साइंस, SC स्पेलिंग है SC बट साउंड है स, साइंस। साइकोलॉजी, लिसन, राइस। टी का साउंड ट, टाइगर, बटन। वी का साउंड व। कॉमन स्पेलिंग वैन, ऑफ, 5। W का साउंड वॉ, वाटर, वेल, क्विक, चोर। वाई का साउंड या, अल्टरनेटिव कॉमन स्पेलिंग याक, येलो, YE बट साउंड क्या है या, येलो। ओपिनियन, आई साउंड है या। जी का साउंड ज, कॉमन स्पेलिंग जीब्रा। चीज, SE साउंड z। बज में भी z, बज। हैज स्पेलिंग है S बट साउंड है ज, हैज। सीजर्स। नेक्स्ट है डायग्राफ साउंड्स। जब टू कॉन्सोनेंट लेटर्स को मिला दिया जाता है तो एक नया साउंड क्रिएट होता है जिसे डायग्राफ साउंड्स कहते हैं। जैसे अब हम यहाँ आगे देखेंगे। CH साउंड है च, कॉमन स्पेलिंग चेयर। वॉच, TCH च, वॉच। फ्यूचर, TU च। क्वेश्चन में TI, क्वेश्चन, TI च।
SH शिप। स्टेशन, TI का क्या साउंड आ रहा है, स्टेशन। ओशन, CE। स्पेशल, CI स्पेशल। टेंशन, मशीन, CH मशीन। श्योर, TH था। थॉन्ग, विथ, TH द। दिस, दैट, फीदर। WH वॉट, व्हेन, वाई। NG अंग। सिंग, थिंग, सिंक। टंग, NGUE अंग, टंग। GH विजन। ट्रेजर, S साउंड क्या आ रहा है, ट्रेजर। अज्योर। तो इस तरह ये 44 साउंड्स थे। अगर इन साउंड से रिलेटेड कोई भी डाउट आपके माइंड में आता है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें। और अगर अभी आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।